हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एनटीए की इम्पोर्टेंट अपडेट्स के बारे में, जो कि ब्रेकिंग न्यूज़ है। दोस्तों, एनटीए एआईसीटी रीड डीयूओ रिज़ल्ट, इसका फाइनल रिज़ल्ट आ चुका है, जिसकी टाइपिंग अभी शायद 18 और 19 सितंबर को जिसका एग्ज़ाम हुआ था, इसका फाइनल रिज़ल्ट आ चुका है। लिस्ट में अपना नाम कैसे देखें। और इसी प्रकार एनटीए इग्नू जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट का रिज़ल्ट भी आ चुका है, फाइनल रिज़ल्ट। और इसका भी रिज़ल्ट आप कैसे डाउनलोड करें, ऑफिशियल नोटिस आ चुकी है। तो आइए शुरू करते हैं हमारा ये आज का महत्वपूर्ण वीडियो। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये 5 सितंबर यानी कल का नोटिस है। नीचे यदि मैं इसे स्क्रॉल करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, सब्जेक्ट डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल रिज़ल्ट फॉर जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट ऑफ इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी रिक्रूटमेंट 2023। यहाँ पर ये बता रहे हैं कि इसका जो एग्ज़ाम हुआ था, रिटन टेस्ट, वो 31 जुलाई को हुआ था और इसकी टाइपिंग 19 सितंबर को कंडक्ट कराई दी गई थी। अब नीचे लास्ट वाली लाइन में क्या बताते हैं, ऑन द बेसिस ऑफ रिटन टेस्ट एंड स्किल टेस्ट ऑफ फॉलोइंग पोस्ट हेरवाई डिक्लेयर 5 अक्टूबर, यानी रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के आधार पर फाइनल रिजल्ट जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट का रिजल्ट इन्होंने डिक्लेयर कर दिया गया है। सेकंड पॉइंट पे, रिजल्ट एंड कैंडिडेट ऑफ कैंडिडेट इज प्योरली प्रोविजनल एंड सब्जेक्ट वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट्स एंड अदर एलिजिबिलिटी मेंशन इंफॉर्मेशन ब्राउचर। ये कुछ जानकारियाँ आप इसे पढ़ लीजिएगा। मैं अब आपको दिखाता हूँ सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट, और इसका रिज़ल्ट आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे। मैं उस वेबसाइट का लिंक आपको ऑफिशियल जहाँ से आप रिज़ल्ट डाउनलोड करेंगे उसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। दोस्तों, ये लिस्ट है आपकी जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट फाइनल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स क्वालिफाइड आफ्टर स्किल टेस्ट। यहाँ पर आप अपना नाम देख सकते हैं। पहला नाम है आनंद कुमार, राम प्रकाश, पिंटू, कदम सिंह, उर्मिला, प्रतीक, मंजू, अक्षय, विशाल, रविंदर, ये सभी इनका कैट सिलेक्शन हुआ है। जितने भी यहाँ पर पोस्ट हैं आप इसे एक एक करके अपना नाम देख सकते हैं, और जिन भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है उन्हें बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका इस लिस्ट में नाम है या नहीं है। जैसे यदि हम लास्ट कैंडिडेट का नाम देखें तो यहाँ पर लास्ट कैंडिडेट का नाम है विजय राम, जो कि अनरिजर्व कैटेगरी से हैं। और उसी प्रकार विजय कुमार, ऋषि देव आदि सभी का सिलेक्शन हो चुका है, तो सबको बधाइयाँ। अब बात करेंगे हम एआईसीटी की, जिसमें डीईओ और एलडीसी पोस्ट का रिज़ल्ट था। दोस्तों, इसका रिज़ल्ट भी कल ही डिक्लेयर करा गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं पब्लिक नोटिस में 5 अक्टूबर। मैं इसका ऊपर का हिस्सा भी दिखा दूँ। यहाँ पर लिखा है, देखिए, एआईसीटी काउंसिल। और वही बात इन्होंने यहाँ पर बताई है कि इसका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था 1 और 2 अगस्त को हुआ था, और इसका जो टाइपिंग टेस्ट है वो आपका 19 सितंबर, और उसी के आधार पर आपका ये 5 अक्टूबर को इसका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। 2 पोस्ट के लिए एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट हुआ था इसका, डेटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड 3 और लोअर डिवीज़न क्लर्क। जैसे ही आप इस PDF को डाउनलोड करेंगे तो आपको इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो डीओ की PDF डाउनलोड हो जाएगी, और नीचे वाले पे करेंगे तो एलडीसी का डाउनलोड हो जाएगा। तो मैं आपको सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट दिखा देता हूँ एक बार। दोस्तों, ये लिस्ट है आपकी फाइनल लोअर डिवीज़न क्लर्क, फाइनल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स क्वालिफाई आफ्टर स्किल टेस्ट। पहला है नीरज कुमार, केतन राणा, अंकित कुमार, नवीन, शकील खान, सीता शर्मा, अजय मलिक, विनोद कुमार गुज्जर, रियोम कुंडू, प्रकाश चौबे और सौरभ तोमर। इन सभी का सिलेक्शन हो चुका है। इन सभी को बहुत बहुत बधाई। ये था हमारा एलडीसी पोस्ट के लिए। अब हम बात करेंगे डीईओ पोस्ट के लिए। डीईओ पोस्ट की लिस्ट दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है। डेटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड 3, फाइनल लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स क्वालिफाई आफ्टर स्किल टेस्ट। पहला नाम है यहाँ पर प्रियंका बल्हारा, अभिषेक मिश्रा, शुभम पाल, कीर्ति प्रकाश, नवीन कुमार, गौतम, नकेत कर्ण। इन सभी का दोस्तों यहाँ पर कुल 21 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है, जिनका लास्ट नाम है फड्डी राम मीना, अभिषेक कैम, हिमांशु, अमित, अजीत, सरफराज, अजीत,
नेहा, कृपा शंकर, इन सभी का सिलेक्शन हो चुका है। एनटीए की ये दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट थी। जिनका भी सिलेक्शन हुआ है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना नाम ज़रूर बताएं, यस या नो टाइप कर। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इसका मैं PDF का लिंक आपको वेब डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।